तो माइग्रेन से लेकर अवसाद से लेकर के सारी चीज़ें और सर्दी जुकाम सारी चीज़ों का एक ही इलाज है, भस्त्रिका। तो भस्त्रिका का पहला पोज करते हैं, 12 है टोटल, इसमें पहला करते हैं स्टार्ट। चलिए सब लोग ऐसे हाथ ऊपर लीजिए। पहला हो गया। दूसरा, चलिए दूसरा हो गया। अब तीसरा, तीसरा हो गया। चौथा नीचे से, चौथा हो गया ना। अब पांचवा, पार्ट 1 खत्म हो गया। छठा, छठा हो गया। सातवां, सातवां, आठवां, ये हो गया कितना? आठवां, नौवां। चलिए नौवां। अब चलते हैं 10वां की तरफ। दसवां। चलिए ये 11वां, पीछे वाला। ग्यारहवां। अब 12वां। हाँ 12वां है। भस्त्रिका 50 बार करना है और 50 बार करने के बाद आपको बिल्कुल ऐसा महसूस होगा कि हमारी सुषुम्ना नाड़ी और दोनों नासिका आपकी खुल जाएगी। बिल्कुल। थैंक यू।